हे गाइस, ये है मेरा छोटा भाई टाइगर और मैं आज आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या कर सकता है। मैंने इसको क्या क्या सिखाया है। तो आप रेडी हो जाइए। स्पीक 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 स्पीक, गुड बॉय कर सकता है। और इस एज में शायद मुश्किल होता है ये करना, लेकिन ये सब कर लेता है, इसीलिए मैं छोटा भाई हूँ। कैसा लगा मोहम्मद फैज़ का क्यूट सा पेट टाइगर आपको, और कैसी लगी इन दोनों की बॉन्डिंग? इस बॉन्डिंग के लिए कम से कम 1000 लाइक बनते हैं, तो जल्दी से लाइक करिए वीडियो को।